हेलो एंड वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ माय व्लॉग्स। आज ट्रैवल करने के टाइम पे मैंने एक अजीब चीज़ देखी। अब ये सीएनजी गैस है या फिर ऑक्सीजन इन हाई प्रेशराइज्ड कंपार्टमेंट है, ये नहीं पता। बट आप ज़रूर ये वीडियो देख के एक अंदाज़ा लगा सकते हैं। अगर पता लगे तो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।